पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। इसके लिए हमें 2 कप मैदा, पीसी हुई चीनी 1 कप, 1 कप मक्खन, 1 चम्मच कोको पाउडर, मिक्स ड्राई फ्रूट, बेकिंग पाउडर 1 चम्मच, वैनिला एसेंस 1 चम्मच और 1 कप दूध। अब सब मिला लेंगे, जो कि मैंने पहले से कर रखा है। अब इसमें मक्खन लगाएंगे। फिर इसमें इसको डाल देंगे। अब इसमें ड्राई फ्रूट डाल देंगे। फिर इसको बेक कर लेंगे। आज हम कुकर में बनाएंगे, इसके लिए कुकर में कुकर को पहले से गरम कर लेंगे। गरम हो जाए तो फिर इसमें बेक करेंगे केक को। कुकर गरम हो गया है। अब इसमें धीरे से इसको बैठा देंगे और कुकर बंद कर देंगे। अब 35 मिनट हो गया है। अब इसे देखेंगे, चाकू डाल के देखेंगे लगता है कि नहीं लग रहा है, इसका मतलब केक बन चुका है।